क्या पौधे रात में सांस लेते हैं? हाँ, पौधे दिन और रात दोनों समय सांस लेते हैं, जिसे समझना बहुत जरूरी है। पौधों की सांस लेने की प्रक्रिया। पौधे भी जीवित होते हैं, इसलिए वे भी हमारी तरह ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। इस प्रक्रिया को श्वसन कहते हैं। दिन में क्या होता है? दिन के समय पौधे दो काम करते हैं। प्रकाश संश्लेषण। इसमें पौधे सूर्य के प्रकाश की मदद से भोजन बनाते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। श्वसन। इसमें पौधे ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। लेकिन दिन में प्रकाश संश्लेषण अधिक होता है, इसलिए हमें लगता है कि पौधे केवल ऑक्सीजन छोड़ते हैं। रात में क्या होता है? रात के समय सूर्य का प्रकाश नहीं होता, इसलिए पौधे प्रकाश संश्लेषण नहीं करते, केवल श्वसन करते हैं। यानी वे ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। पौधे दिन और रात दोनों समय सांस लेते हैं, लेकिन दिन में ऑक्सीजन ज़्यादा छोड़ते हैं, रात में ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। इसी कारण से रात में पेड़ों के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती, क्योंकि उस समय पौधे ऑक्सीजन कम और कार्बन डाइऑक्साइड अधिक छोड़ते हैं। क्या पौधे रात में सांस लेते हैं? हाँ, पौधे दिन और रात दोनों समय सांस लेते हैं, जिसे समझना बहुत जरूरी है। पौधों की सांस लेने की प्रक्रिया। पौधे भी जीवित होते हैं, इसलिए वे भी हमारी तरह ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। इस प्रक्रिया को श्वसन कहते हैं। दिन में क्या होता है? दिन के समय पौधे दो काम करते हैं। प्रकाश संश्लेषण। इसमें पौधे सूर्य के प्रकाश की मदद से भोजन बनाते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। श्वसन। इसमें पौधे ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। लेकिन दिन में प्रकाश संश्लेषण अधिक होता है, इसलिए हमें लगता है कि पौधे केवल ऑक्सीजन छोड़ते हैं। रात में क्या होता है? रात के समय सूर्य का प्रकाश नहीं होता, इसलिए पौधे प्रकाश संश्लेषण नहीं करते, केवल श्वसन करते हैं। यानी वे ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। पौधे दिन और रात दोनों समय सांस लेते हैं, लेकिन दिन में ऑक्सीजन ज़्यादा छोड़ते हैं, रात में ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। इसी कारण से रात में पेड़ों के नीचे सोने की सलाह नहीं दी जाती, क्योंकि उस समय पौधे ऑक्सीजन कम और कार्बन डाइऑक्साइड अधिक छोड़ते हैं।